बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज फ्रेंड्स रेसिंग पिजन क्लब झंग की पहली रेस है मुजफ्फरगढ़ से। 180 जीपीएस है जी। झंग अल्लाह खैर खैरियत से इनके बर्ड्स को मंजिल मकसूद पर पहुंचाए। मुजफ्फरगढ़ रेसिंग पिजन क्लब मौजूद है यहाँ लिबरेशन के लिए। ये हमारे सदर साहब ठहरे हैं, बानी ठहरे हैं हमारे। अल्लाह खैर खैरियत से बर्ड्स को अपनी मंजिल तक पहुँचाए। बस कुछ देर में गो होने वाली है। तमाम मेंबर्स रेडी हैं बर्ड्स रिलीज़ करने के लिए। बस जी कुछ सेकंड रह गए हैं जी, बस इंशाल्लाह फिर बर्ड्स छोड़ते हैं। गो करें जी। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। माशाल्लाह जी अपनी मंजिल की तरफ बहुत अच्छा रुख किया बर्ड्स ने। बिल्कुल सिमत का सही तयन कर रहे हैं बर्ड। बिल्कुल ठीक जा रहे हैं अभी। तो फट गए। हाँ भाईजान। खाना पलटा हुआ है डिग्गी वाली में। देखो किसी को जैसे समझ आता है ठीक है, तो अल्लाह का नाम ले छोड़ दो बस। सब क्या करें, बंद कर दूं? हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। मुल्तान रेसिंग पिजन क्लब की फ़र्स्ट रेस जो कि उद शरीफ से मुल्तान 120 जीपीएस से खेली जा रही है। तो दुआ है कि सब बर्ड्स अपनी अपनी मंजिल पे खैरी ऑफिस से पहुँचें इंशाल्लाह। चलो है जी सर जी का कबूतर आया अपना बेल्जियम 16 का रैंक सीगा, 100 नंबर लिखा हुआ। ये अज आया, शरे लगे हुए ने। एक शरा ए देखो ना, ए लगा है जख्मी होया वा या फिर। हाँ जी ते जी जी ए कबूतर से आज सुबह आया। जब मोर दिखा जाए 170 जीपीएस 170 जीपीएस दोनों खेले है। हाँ जी चलो जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरी 26 नंबर है। ये पहले दिन ओचो वाली रेस पे पहले नंबर पे आई थी। ये आज आई है हमारी फ़ीमेल। इसका जो है ना सत्थल पे एक छरा मैंने निकाला है। ये 050 नंबर है, रिंग नंबर। ये एक छरा निकाला है, इसमें ये जो है ना वो ब्लड चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम।
ज़्यादा बन जाता है और एयर डिस्टेंस 535 का है। अब्दुल समद साहब, आपकी इस बेहतरीन कामयाबी के ऊपर कि आपके बर्ड माशाल्लाह से इतने ज़्यादा रिटर्न हुए, तकरीबन 85% बर्ड रिटर्न का आपका रेशो आया है, आप क्या कहना चाहेंगे? तो भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपकी, जो आपने मुझे इज़्ज़त दिया इस जगह पे आके मेरे हौसला अफजाई किया, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। और शोएब भाई, इस कामयाबी के पीछे मेरे उस्ताद का बहुत बड़ा हाथ है, ज़हीर शाह का, जिसने मुझे इस मकाम पे खड़ा किया है। अच्छा, जी हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। मेहनत मतलब मेरा आपका है। कहने का मकसद ये है कि सैयद ज़हीर साहब जो हैं उन्होंने आपको पूरी तरह से सपोर्ट किया है। सपोर्ट किया है थ्रू आउट इस सीज़न में। माशाल्लाह से मैं आपके हर वक्त सपोर्ट करता था। अच्छा। मैं इस मकाम पे पहुंचा हूँ। ज़बरदस्त। तो मैं आपके जो आपके जो उस्ताद हैं उनको भी मैं गायबाना तौर पे खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उनकी आपकी ज़बरदस्त सपोर्ट करने का और आपकी बेहतरीन मेहनत करने का आपको भी मैं दोबारा से बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन देता हूँ मेहरबानी कि आपको भाई। बेहतरीन कामयाबी मिली। और आप इसी तरह से आप जैसे यंग लोग, मेहनती लोग जो हैं वो बेहतरीन तरीके से रिकॉर्ड बनाएं और अपना नाम रोशन करें पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाता हूँ जिसको अब्दुल समद साहब ने कहा कि मेरे उस्ताद ने मेरी तैयारी करवाई, तो वो है हमारे ज़हीर भाई। ज़हीर भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अब्दुल समद साहब जैसे टैलेंटेड बंदे की रहनुमाई की, उनकी गाइडेंस की और उनको पूरे सीज़न लेके चले। और जैसे कि अब्दुल समद साहब ने बताया कि पिछले सालों में भी उनकी, अब्दुल समद साहब की जो कामयाबियां हुई, आप उसके पीछे खड़े हुए थे। तो थोड़ा सा ज़रा मैं बाहर आ जाऊं, अब आप थोड़ा सा इस तरफ आ जाएं। ज़हीर भाई, कुछ अल्फाज, कुछ कमेंट्स। शोएब भाई, आपकी मेहरबानी और समद भाई की बहुत मेहरबानी कि उन्होंने इतनी इज़्ज़त बख्शी। हालांकि ये उनकी अपनी मेहनत है कि उन्होंने जो है इतनी मेहनत की। मेरा क्या था, मैंने सिर्फ उसको थोड़ा सा गाइड किया है एक प्रॉपर वे में, ट्रैक पे उनको ले आया हूँ। बाकी उनकी अपनी मेहनत है, उनका अपना सारा है और बाकी अल्लाह का करम है। बहुत बहुत शुक्रिया ज़हीर भाई, भाई। बहुत बहुत शुक्रिया। समद भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया। और आपको मैं दोबारा से जो है ना वो बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन, आपकी बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो है ना वो रिटर्न्स के ऊपर आपको सलूट और आपके बर्ड्स को डबल सलूट। जज़ाक। एक मिनट। अस्सलाम वालेकुम। मुल्तान रेसिंग पिजन क्लब की फर्स्ट रेस जो कि उच्च शरीफ से मुल्तान 120 जीपीएस से खेली जा रही है। तो बर्ड्स खोलने लगे हैं। 1 2 3 गो। माशाल्लाह से बर्ड्स खुल चुके हैं। दुआ है कि सब बर्ड्स अपने अपनी मंजिल पे खैर व आफियत से पहुँचें। आमीन।
ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਉਡੇ ਨੋ ਤੁਸਾਂ ਇੱਕ ਠੀਕ ਠਾਕ ਸੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ सारी वीडियो दी बैठा मैं पुलिस वाले को दीते एक पेड़ पहली हर के दूसरा चौक पूजा करे लकड़ी लकड़ी का ते हजाने लगे हर एक गमला ते हरिया करे दी खान अजा पेड़ Oh.